हाँ एक अहम नुत सारकिन के लिए भी यही है कि हम तरक्की इसको समझते हैं कि अगर कश्ट होना शुरू हो गया करामतें जाहिर होनी शुरू हो गई मुरागबे में ये चीज़ें नज़र आना शुरू हो गए फरिश्तों से मुलाकात हो गई अम्बिया को देख लिया या किसी के दिल का हाल बता दिया तो हम समझते हैं कि ये साहिब मुकाम बुज़ुर्ग आ गया है या अगर हम पे ये कैफियत हो गई तो हम समझते हैं कि हम बड़े कामिल वल्ला बन गए हम अपने मकसद को पहुंच गए और यहाँ मैं एक तजर्बे से बात अर्ज करूँ कि एक बहुत बड़ा धोखा सालकिन को हो जाता है और वो तसवुफ़ के बहुत पहली मंजिल पे हो जाता है और वो बोता जन्ात और इनकी तरफ से कि वो थोड़ा जन्ाती तसरफ़ात हो गए कुछ जन््त को देख लिया और जन्ात ने कोई छोटी सारी बातें बता दी वो समझते हैं कि हम तो पता नहीं मुकाम पे पहुंच गए हैं मंजिल पे पहुंच गए और वो मेहनत अल्लाह की अल्लाह की मोहब्बत पाने की मेहनत छोड़ देते हैं कि वो समझते हैं कि हमें तो अल्लाह मिल गया ये तो बहुत नीचे का धोखा है और ये मेरा मुशाह है और दूसरा चीज़ ये कि इसके बाद क्या होता है जैसे हजरत ने फरमाया कि ये जब वो शैतान के और ये जन्नात शयातीन से बच जाता है तो फिर अल्लाह आजमाता है ना कहते हैं ये इश्क नहीं आसान बस इतना जान लीजिए एक आग का दरिया है और डूब के जाना है आजमाए तो जाओगे ना आगे इनाम कितना बड़ा है जितना बड़ा इनाम होता है उसके लिए उतना बड़ा इम्तहान भी होता है और इस कायन का सबसे अजीम इनाम अल्लाह सुबाना ताली तो अल्लाह पाक आजमाता है ना शैतानी धोखे वो पकड़ना आसान होता है पर जब हम पे ये कश करामत होनी चाहिए होती और ऐसे बाहिर नुरानी चीज़ें नज़र आ रही होती हैं तो हम बहुत जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और फिर इन्हीं के पीछे पड़ जाते हैं और समझते हैं कि यही कमाल है हमारे यहाँ कहते हैं ना ये कैफियत या इस किस्म की कैफिया महमूद है मकसूद नहीं महमूद है मकसूद नहीं हो गई ठीक है अच्छा है और आगे चलो रुकना नहीं है यहाँ मकसूद पे तो आदमी रुक जाता है जब मकसूद हासिल कर लेता है वहाँ रुक जाता है महमूद है ठीक पसंदी है पसंदीदा हैं हो गई हो गई नहीं, नहीं, नहीं हुई नहीं हुई मगर मकसूद नहीं और ये ये आसान नहीं है जब ऐसी चीज़ होना शुरू हो जाती ना इंसान का इन इन चीज़ों में बह जाना कोई मतलब कोई बड़ी बात नहीं है